बड़ी खबर, पाकिस्तान में आया भूकंप। 5.4 तीव्रता के तेज झटके महसूस किए गए हैं। 35 किलोमीटर की गहराई में भूकंप का केंद्र था। दहशत में घरों से बाहर निकले लोग। बड़ी खबर, वेनेजुएला में आए खतरनाक भूकंप के बाद अब पाकिस्तान की धरती भी कांप उठी है। पाकिस्तान में आज सुबह भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए, जिसके कारण लोगों में अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला और लोग घरों से बाहर निकल गए। एएमसी के अनुसार रेक्टर पैमाने पर पाकिस्तान में आए भूकंप की तीव्रता 5.4 मापी गई है। भूकंप का केंद्र जमीन से भीतर 35 किलोमीटर 22 मील की गहराई में था। फिलहाल इस भूकंप में किसी बड़े जानमाल के नुकसान की कोई जानकारी सामने नहीं आई है। भूकंप के झटके देश के कई हिस्सों में महसूस किए गए, पाकिस्तान के कई हिस्सों में महसूस किए गए। हालांकि अभी तक किसी के घायल होने या बड़े नुकसान की कोई खबर नहीं है। स्थानीय प्रशासन हालात पर नजर बनाए हुए है और प्रभावित इलाकों का आकलन किया जा रहा है। बड़ी खबर आपको बताई जा रही है, जहां पाकिस्तान में आज आए भूकंप से डेरा हाजी खान इलाके की धरती कांप उठी है। आपको बता दें कि रेक्टर स्केल पर 5.0 से 5.9 तीव्रता वाले भूकंप को गंभीर माना जाता है। मतलब ये इन झटकों से नुकसान भी हो सकता है। आपको बता दें कि 3.0 से 3.9 की तीव्रता वाला भूकंप छोटा, 4.0 से 4.9 तीव्रता वाला भूकंप हल्का और 5.0 से 5.9 तीव्रता वाला भूकंप गंभीर, और इसी के साथ 6.0 से 6.9 तीव्रता वाला भूकंप जबरदस्त और 7.0 से 7.9 तीव्रता वाला भूकंप जबरदस्त, बहुत जबरदस्त, और 8.0 या उससे ज्यादा तीव्रता वाले भूकंप को बेहद ज्यादा तेज माना जाता है। आपको बता दें कि पाकिस्तान तकनीकी रूप से दुनिया के सबसे संवेदनशील भूकंपीय क्षेत्रों में से एक है। ये देश उस सीमा रेखा पर स्थित है जहां इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट आपस में टकराती है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा जैसे प्रांत फॉल्ट लाइनों के बेहद करीब होने के कारण अक्सर इस तरह की सिस्मिक गतिविधियों की चपेट में आते रहते हैं। वहीं आपको बता दें कि भूकंप मुख्य रूप से पृथ्वी की बाहरी परत के टेक्टोनिक प्लेट्स के हिलने ढुलने से आता है। पृथ्वी की क्रस्ट कई विशाल प्लेट्स में विभाजित है जो मैग्मा की ऊपरी परत पर तैरती है। ये प्लेट्स लगातार धीरे धीरे एक दूसरे से दूर या पास आती रहती हैं। जब इन प्लेट्स की सीमाओं पर घर्षण बढ़ जाता है और वो अचानक फिसलती है तो भारी ऊर्जा मुक्त होती है। इस ऊर्जा की लहरें पृथ्वी की सतह पर कंपन पैदा करती है, जिसे हम भूकंप कहते हैं। इसके अलावा ज्वालामुखी गतिविधि, बांध बनाना या खदान में ब्लास्टिंग जैसी मानवीय गतिविधियां भी छोटे भूकंप का कारण बन सकती है। भूकंप की तीव्रता रेक्टर स्केल से मापी जाती है। ये प्राकृतिक आपदा जानमाल की भारी क्षति कर सकती है, इसलिए भूकंप प्रतिरोध भवन बनाना और पूर्व चेतावनी प्रणाली जरूरी होती है। वहीं पाकिस्तान के बलूचिस्तान के कुछ हिस्सों में बीते दिन 26 जून शुक्रवार को 5.1 तीव्रता का भूकंप भी आया था। भूकंप का केंद्र कोहलू से 60 किलोमीटर उत्तर पूर्वी में 17 किलोमीटर की गहराई में था। इसके झटके जो बरखान और राखनी इलाके में महसूस किए गए थे। ये भूकंप शाम 4:48 पर आया था। आपको बताते कि दक्षिण अमेरिकी देश वेनेजुएला पहले ही भूकंप की भारी कीमत चुका रहा है। अब तक वहां 20 लोगों की मौत और 3000 से ज्यादा लोग घायल हो चुके हैं। वहीं हजारों लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। विनाशकारी भूकंप से लोगों की जिंदगी तबाह हो चुकी है। वहीं आपको बता दें कि 25 जून गुरुवार को वेनेजुएला में 7.2 और 7.5 की तीव्रता के 2 भूकंप ने शहर को मलबे में तब्दील कर दिया था। शनिवार फिर से वहां भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। अब पड़ोसी देश पाकिस्तान में भी भूकंप से धरती कांप उठी है।